اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد علمی پوائنٹ نمبر ون بھائیو برما جس کا نیا نام میانمار ہے یہ ساؤتھ ایشیا میں واقع ایک انڈیپینڈنٹ ملک ہے جس کے مشرق میں تھائی لینڈ ہے مغرب میں انڈونیشیا مغرب میں انڈیا اور بنگلہ دیش ہے شمال میں چائنا ہے اور جنوب میں انڈین اوشن ہے یعنی بحر ہند اس کی کل آبادی جو ہے وہ تقریباً 6 کروڑ ہے اور جنگی جنون ایسا ہے کہ 5 لاکھ کی فوج ہے صرف 6 کروڑ کی آبادی میں 85% یہاں کے جو رہنے والے ہیں وہ بدھ مت ریلیجن کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں 6% کرسچینٹی کے ساتھ 4% مسلمان ہیں اور باقی کے جو 5% ہیں وہ مختلف مذاہب کے ساتھ تعلق رکھنے والے لوگ ہیں اسی میانمار یعنی برما کا ایک صوبہ ہے اراکان جہاں پر روہنگیا نسل کے مسلمان آباد ہیں لیکن ان کا اوریجنل جو ملک ہے وہ ہے بنگلہ دیش چونکہ یہاں پر ساؤتھ ایشیا میں برٹش حکومت رہی اور یہ بھی جو ہے وہ برٹش حکومت کے انڈر تھے دوسری جنگ عظیم میں جاپان کے ساتھ جب برٹش کی لڑائی ہوئی تو ان سے لڑائی کرنے کے لیے ظاہر ہے یہیں سے مین پاور انہیں بھرتی کرنی تھی تو یہ جو ہنگیا نسل ہے ان کو بنگلہ دیش سے لا کر برما کے اندر اراکان صوبے کے اندر آ کے گوروں نے آباد کیا پھر گورے تو چلے گئے پیچھے یہ ایک مسئلہ کشمیر کی طرح ایک مسئلہ چھوڑ کے چڑھے گئے یعنی وہ برما تو آزاد ہو گیا 1948 کے اندر اب اراکان صوبے کے اندر روہنگیا مسلمان آباد تھے وہ واپس نہ جا سکے بنگلہ دیش کیونکہ انہوں نے تو یہ سمجھا کہ اب جب ہمیں ہمارے حکمرانوں نے یہاں پر آباد کیا ہے تو یہی ہمارا ملک ہے اور جب برما آزاد ہوا تو انہوں نے ان کی سٹیزن شپ کینسل کر دی شہریت آپ اندازہ کریں کہ اگر کسی کی سٹیزن شپ کینسل ہو جائے آج آپ کا شناختی کارڈ لے لیا جائے آپ کوئی سرکاری نوکری نہیں کر سکتے بینک میں اکاؤنٹ تک نہیں کھلوا سکتے بالکل ہاتھ پاؤں کٹ جاتے اور پھر دنیا میں کوئی آپ کو شہری بنانے کے لیے تیار بھی نہ ہو یہی ان کے ساتھ ہوا بنگلہ دیش واپس لینے کے لیے تیار نہ ہوا اور برما والوں نے ان کی شہریت کینسل کر دی اور ایک طرح کا وہ مسئلہ کشمیر جس طرح بون آف کنٹینشن پاکستان اور انڈیا کے درمیان ہے برما اور بنگلہ دیش کے درمیان یہ بون آف کنٹینشن بن گیا اراکان صوبہ برما ہی کا تھا انہی کے پاس رہا روہنگیا مسلمان اس میں آباد رہے لیکن ان کی شہریت کینسل کر دی اور کہا کہ تم واپس بنگالی ہو چونکہ بنگلہ دیش میں جاؤ اب اگر بنگلہ دیش والے بھی اس وقت ایسٹ پاکستان تھا اگر ایسٹ پاکستان اس وقت قربانی کرتا اور کچھ لوگوں کو ایسٹ پاکستان اور ویسٹ پاکستان یعنی موجودہ پاکستان کے اندر آباد کر لیتا تو یہ صورتحال نہ بگڑتی تو یہ مس ہینڈل جو ہے معاملہ پاکستان سے بھی ہوا ہے اور بنگلہ دیش سے بھی جو غلطیاں اپنی ماننی چاہیے ورنہ تاریخ تو معاف نہیں کرے گی اور خدا تو ویسے ہی معاف نہیں کرے گا تو بہرحال یہ بیچارے پھر جو ہے وہ پرسیکیوشن ان کی شروع ہو گئی 1962 کے اندر وہاں پہ فوجی ڈکٹیٹر نے حکومت سنبھال لی اور 50 سال تک آلموسٹ 2011 تک 50 سال تک وہاں پر مارشل لا رہا فوجی حکومت اور ایک فوجی حکومت اور اوپر سے اینٹی مسلم حکومت تو پھر جو کچھ انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کیا ان 50 سالوں کے اندر قتل عام کیا لاکھوں کی تعداد کے اندر مسلمان قتل کیے اور ان 50 سالوں میں یہ کوئی برما کا ایشو اب نہیں اٹھا ہے یہ تو 1962 سے چل رہا ہے
अब जरा मीडिया की बरकत से और खुसूसन सोशल मीडिया जो नेमत है इसकी बरकत से ये चीजें आम हुई हैं, वरना तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी इसका जिक्र कभी ना करें। तो इनके साथ मुसलसल जुल्म और ज्यादती वाला मामला चलता रहा और ये सूरत हाल इतनी बिगड़ी कि जो यूनाइटेड नेशंस है इक़वामे मुतहिदा, उन्होंने ये बात डिक्लेयर की है कि दुनिया में सबसे मजलूम कौम जो है वो रोहिंग्या मुस्लिम्स हैं, अराकान सूबे बर्मा के, म्यांमार के, और उनको मोस्ट परसिक्यूटेड नेशन उन्होंने डिक्लेयर किया। इस वक्त इनकी कुल आबादी 2 मिलियन है, 20 लाख के करीब, जिसमें से 10 लाख हिजरत करके दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में आबाद है। सबसे ज्यादा तादाद इनकी 5 लाख के करीब बांग्लादेश में है, उसके बाद 3.5 लाख पाकिस्तान में है, कराची के अंदर ये जो मच्छर कॉलोनी और ये बाकी जगह तो झोपड़ियों में बेचारे कसपुरसी की जिंदगी गुजार रहे हैं, वो यही लोग हैं। 2 लाख के करीब सऊदी अरब के अंदर और बाकी मलेशिया के अंदर और मुल्कों के अंदर भी थोड़ी बहुत तादाद इनकी मौजूद है, जो इन पिछले 50 सालों के अंदर हिजरत करके इन मुल्कों के अंदर आए हैं। लेकिन अब भी 10 लाख के करीब रोहिंग्या मुस्लिम्स बर्मा के अंदर यानी म्यांमार में मौजूद हैं और उनकी ज्यादा तादाद जो है वो अराकान सूबे के अंदर है। इल्मी पॉइंट नंबर 2, भाइयों, म्यांमार में जब 50 साल की डिक्टेटरशिप खत्म हुई तो 2012 के अंदर एक डेमोक्रेटिक हुकूमत वजूद में आई, वहां की नेशनल मूवमेंट कामयाब हुई और उन्होंने वहां पर जमहूरियत को बहाल किया 50 साल के बाद। और इसमें जो टॉप ऑफ द लिस्ट उनकी लीडर है वो एक खातून है जिन्होंने ये सारी एफर्ट्स की, उनका नाम है आंग सान सूची, जिनको इन्हीं खिदमात के पेश नजर अमन का नोबेल प्राइज भी दिया गया कि इतनी लंबी डिक्टेटरशिप के खिलाफ उन्होंने एक अलम बुलंद किया और बड़ी कुर्बानियां दी, इसमें कोई शक नहीं है, और वहां पर डेमोक्रेसी बहाल हुई। लेकिन इस औरत ने बाद में डेमोक्रेसी की भी धज्जियां बखेरी और अमन की भी धज्जियां बखेर दी, और खुसूसन ये जो सितंबर 2017 ये मुसलमानों के लिए, आप समझ लें वो 11 सितंबर 2001 जिस तरह एक मुसलमानों पर एक आफत बन के टूटा था, वो 7 सितंबर का महीना और ये भी सितंबर का महीना 16 साल के बाद सितंबर 2017 ये बर्मा के मुसलमान जो रोहिंग्या हैं उनके लिए बिलखसूस और बाकी मुसलमानों के लिए इनडायरेक्टली एक सदमे और तकलीफ का आप समझ लें कि महीना साबित हुआ। यह भी एक तल्ख हकीकत है कि वहां के रोहिंग्या मुसलमानों ने नेशनैलिटी के हुसूल के लिए, जाहिर है फिर वो जमातें तो बनती हैं, आपको पता है जिहादी तंजीमें, और फिर जिहादी तंजीमें जब भी बनती हैं उनमें फिर नौजवान लोग भी होते हैं, फिर वो गलत एक्टिविटीज भी हो जाती हैं, कुछ लोगों ने वहां पर भी बर्मी लोगों के ऊपर भी, उनकी फौजी छावनियों के ऊपर भी और इसी तरीके से पुलिस चौकियों के ऊपर भी हमले किए। जाहिर है जब निहत्ते लोग ये काम करेंगे और मुकाबले पे जब फौज उतर आएगी तो वो तो फिर हजारों गुना बड़ा नुकसान करेगी, और ये हुआ वहां पर। और रिवेंज जो है फिर हजारों मुसलमानों के कत्ल की सूरत में सामने आया, और जाहिर है कि फौजी ऑपरेशन का मुकाबला वामोनास निहत्ते इंसान तो नहीं कर सकते। और वहां पर भी बर्मा के अंदर, म्यांमार में भी हमेशा की तरह मजहब को टूल के तौर पर इस्तेमाल किया गया, क्योंकि इंसानियत के लिए सबसे इंपॉर्टेंट जज्बा जिसके लिए इंसान अपनी जान दे सकता है वो उसका फेथ है, रिलीजन है, मजहब है, और वही यूज हुआ यहां पर भी। क्योंकि वहां पर 85% बुद्धिस्ट थे तो उन्होंने बुद्ध मत को एज ए रिलीजन उठाया वहां पर, यानी वो जो मजहबी दहशतगर्दी होती है जो कई जगह पे मुसलमानों के जरिए हो रही है वहां पर बुद्धिस्ट के जरिए हुई। और बुद्ध मत जो दुनिया में एक अमन के रिलीजन में से एक रिलीजन माना जाता है और जो इनके पायनियर थे गौतम बुद्ध, वो तो अमन के आप समझ लें एक दाई के तौर पे पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। तो हमारी ये डिस्कशन उन फैनेटिक्स के बारे में है जो उस मजहब के अंदर
मुसलमानों के साथ ये जुल्म कर रहे हैं, किसी मजहब के साथ हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है। दुनिया के तमाम मजाहिब, चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो, जूडाइज्म हो और बुद्ध मत हो, इस्लाम हो, जितने भी रिलीजन है, वो सब के सब अमन के ही दाई है। लेकिन जाहिर है कि वो जज्बाती लोग तो हर जगह मौजूद होते हैं जो मिस यूज करते हैं जिहाद और किताल के कॉन्सेप्ट को। और जाहिर है जब ये मिस यूज होने की बात होगी तो वो वहां के मजहबी तबके के लीडरों की बात हो रही होगी, यानी मौलवियों की। जैसे मुसलमानों में उलमा और मौलवियों का तबका है लीडरशिप के ऊपर रिलीजियस, हिंदुओं के अंदर पंडित है, सिखों के अंदर गुरु है, क्रिश्चियंस के अंदर पादरी है, इसी तरीके से बुद्ध मजहब के अंदर जो ये आप समझ रहे हैं उनके जो मौलवी और पंडित और गुरु है ना, वो भक्षु कहलाते हैं। और उन्हीं का ही एक मुफ्ती आजम आप समझ लें बर्मा का, और कह लें भक्षु आजम विराथू उसका नाम है, उसको मिसयूज किया गया, उसकी वीडियोस रखी हुई हैं। बल्कि ये जब वीडियो अपलोड होगी तो वो थंबनेल के तौर पे उसी की मनोज की शक्ल में इंशाल्लाह साथ लगाऊंगा ताकि कल्प्रेट सामने आए लोगों के, ये है वो बंदा। उसने जो है वो बुद्ध मजहब के नाम के ऊपर लोगों को उभारा और नेशनलिज्म के, बर्मा तो आपका मुल्क है, यहां पे आउटसाइडर क्या कर रहे हैं। जैसे इसराइल वालों ने कहा कि ये इसराइल तो जो है यहूदियों की जगह, यहां पे मुसलमानों का क्या काम है, बिल्कुल सेम मेंटेलिटी है। और इस किस्म के मामला मुसलमान भी करते हैं, बिल्कुल मुसलमान कोई को सुथरी और धुली धुलाई हुई कोई नेशन नहीं है, हम लोग भी ऐसी हरकतें करते हैं। जहां मुसलमानों का दाव चलता है मुसलमान भी इस किस्म की गलत एक्टिविटीज करते हैं। हम तो यहां पे बिल्कुल इंसाफ के साथ बात करेंगे, खा किसी मुसलमान का ना हक कतल हो, खा किसी इंसान का किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला है, हम उसको कंडेम करते हैं। तो उन्होंने ये प्ली ली, चूंकि वो वेजिटेरियन है यानी सब्जी खोर है हिंदुओं की तरह, बुद्ध मत भी, उनके नजदीक जो है जानवरों का शिकार करना मना है, और मुसलमान गोश्त खोर भी हैं, जाहिर है वेजिटेरियन भी हैं गोश्त खोर भी हैं। तो वो कहते हैं जी मछलियों का शिकार करना, ये तो मछलियों को कत्ल करते हैं मुसलमान, इसलिए मुसलमानों का कत्ल भी जायज है। ये उन्होंने वो मजहबी प्ली लेनी शुरू की। और बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से इंडिया के अंदर गाय की कुर्बानी के ऊपर पाबंदी है और हिंदुओं के हाथों मुसलमानों का कत्लेआम होता है कई जगहों के अंदर, गुजरात शहर के अंदर किस किस्म के फसादात हुए, और यहां पर वो जो उनकी आप समझ लें सियासी लीडर भी हैं और मुल्क की हुक्मरान आंग सान सूची, उन्होंने भी मजहब को इन यूज किया। और फिर उनकी तसल्ली के लिए हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया से मोदी सरकार जो प्राइम मिनिस्टर है इस वक्त सिटिंग गवर्नमेंट के, वो उनकी मदद करने और हौसला अफजाई के लिए पहुंच गए कि जी मुसलमानों को कत्ल करो, यानी हमारा और तुम्हारा मिशन जो है वो एक ही है, हम भी गाय की कुर्बानी करने पे मुसलमानों को मारते हैं, तुम भी बिल्कुल, तुम्हारा और हमारे रिलीजन में ये चीज कॉमन है, तुम भी वेजिटेरियन हो, हम भी वेजिटेरियन है। तो चूंकि ये वेजिटेरियन होना हमारा कॉमन है, लिहाजा इस चीज को यूज किया जाए और मुसलमानों को मारा जाए। अब जो आंग सान सूची है इसको नोबेल प्राइज अमन का मिला हुआ है, लेकिन इस वक्त ये एक दहशतगर्द औरत बन चुकी है और मुसलमान पूरी दुनिया के अंदर प्रोटेस्ट कर रहे हैं जी इससे अमन का नोबेल प्राइज वापस लिया जाए। ये गैर मुसलमों से जो हम ये भीख मांग रहे हैं कि इससे नोबेल प्राइज वापस लिया जाए, पहले हम सऊदीया वालों से कहते हैं कि इससे बड़ा जो बदमाश है मोदी, जिसने हजारों मुसलमानों को कत्ल किया है इंडिया के अंदर, उसको सऊदी हुकूमत ने सबसे बड़ा सऊदीया का सिविल अवार्ड दिया था 8 से 3 साल पहले, और सिर्फ मैं एक मुसलमान मुबल्लिग था जिसने ओपनली ऑन एयर जो है इसकी मुखालफत की थी। तो पहले सऊदीया वाले मोदी से वो अवार्ड वापस लेना, फिर आप लोग शक्लें दिखाएं यहां पे जो सऊदीया के भी एजेंट उलमा फिर रहे होते हैं, मैं नाम लिए बगैर कहता हूं कि अल्लाह के बंदो जो तुम ये कह रहे हो ना कि नोबेल प्राइज वो वापस लें, पहले आप अपने बुजुर्ग बाबों से जिनसे चंदे लेते हो ना इनको समझाओ कि तुम लोग तो मुसलमान हो, तुम तो अवार्ड वापस ले सकते हो ना, पहले अपनी मंडी थले से डंडा फेरो, बाद में तो आप बाद में किसी को कुछ कहेंगे, पहले आप जो कर सकते हैं आपके इख्तियार में वो तो आप करें ना, तो पता चल जाएगा आप मुसलमानों के लिए कितने मुखलिस हैं। तो
आंग सान सूची से भी नोबेल प्राइज वापस लिए थे, उससे पहले सऊदीया वाले जो मुसलमान हुकूमत है। और मैं यानी दुनिया में दो मुल्कों को समझता हूं कि यानी इस्लाम को प्रैक्टिस करने के एतबार से टॉप ऑफ द लिस्ट मुल्क, नंबर एक सऊदीया, दूसरे नंबर पे ईरान और तीसरे नंबर पे पाकिस्तान। टॉप ऑफ द लिस्ट मुल्कों में से भी टॉप ऑफ द लिस्ट है सऊदीया। अगर वो अवार्ड मोदी से वापस नहीं लेता तो फिर सऊदीया वालों को कोई हक नहीं पहुंचता ना उनके यहां पर नुमाइंदों को कि वो कहें जी के वो सूची से जो है नोबेल प्राइज वापस लिया जाए। इल्मी पॉइंट नंबर थ्री, ये अब थ्री और फोर जो है हम आम मुसलमान क्या करें, ये उस टॉपिक पे है। क्योंकि सूरतुल हुजरात की आयत नंबर 10 है, अऊदु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नमल मुमिनूना इख्वा, मोमिनीन तो सिवाय इसके कुछ नहीं है कि आपस में भाई भाई हैं। दुनिया में जहां कहीं भी कोई अहले इस्लाम मुमिन है वो आपस में दूसरे मुमिन का भाई है। और सही बुखारी और सही मुस्लिम के मुत्तफकुन अलैह हदीस है, इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक सही बुखारी में 6011, सही मुस्लिम में 6586 और मिशकात में भी मौजूद है 4953। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम मोमिनों को आपस में बाहम रहमत और मेहरबानी करने वाले और मोहब्बत और ताउन करने वाले पाओगे। ये अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फतवा है, रहमतुल लिल आलमीन का फतवा है, इमाम कायनात का फतवा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और फिर साथ ही फरमाया, और इनको एक जिस्म की मानिंद पाओगे, जब जिस्म के किसी उज्व को तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म बेदारी में गुजारता है और उस तकलीफ को महसूस करता है। यानी सिर्फ दांत में दर्द हो रहा तो सिर्फ ये नहीं कि रात को दांत जाग रहा होता है, पूरा जिस्म जाग रहा होता है, आंखें भी नहीं सोती। ये हाल होना चाहिए मुसलमानों का दूसरे मुसलमानों की तकलीफ को देखकर सुनकर। भाई इस कॉन्टेक्स्ट में सबसे पहला और सबसे बड़ा काम करने का है रुजू इल्लाह। मुसलमानों को हर मामले में अल्लाह ही की तरफ रुजू करना चाहिए। सही मुस्लिम में हदीस है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6929, मिशकात में भी है 2228 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान भाई की अपने भाई की गैर मौजूदगी में की हुई दुआ कबूल होती है। यानी हम यहां पर मौजूद हैं, उनके लिए तो गैर मौजूद है ना, बर्मा के मुसलमानों के लिए हमारी दुआ उनके हक में कबूल होती है। और फिर साथ ही फरमाया कि जो कोई अपने भाई के लिए गैर मौजूदगी में दुआ करता है, अल्लाह ताला एक फरिश्ता उसके साथ मुकरर करता है जो आमीन आमीन कहता है और साथ ही कहता है, ऐ अल्लाह इस दुआ मांगने वाले को भी उसी की मिसल अता फरमा जो ये उस शख्स के लिए मांग रहा है। सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर कबीरा, अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा, व सुभान अल्लाह बुकरतन व असीला। तो दुआ मांगे, ये सबसे ज्यादा जरूरी चीज है। इसी कॉन्टेक्स्ट में उनूते नाजला भी पढ़ी जाए, जो सही बुखारी और मुस्लिम में दर्जनों अहदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफार के जुल्म और सितम के खिलाफ कई कई दिन तक आपने हर फर्ज नमाज की आखिरी रकत में रुकू के बाद हाथ उठाकर दुआए जरर फरमाई है, कुनूत नाजला पड़ी है। एक कुनूत वित्र है जो ईशा की नमाज में होता है, वो रुकू से पहले होता है हाथ बांधकर, ये कुनूत नाजला है। तो हमारी यहां पे कई जिहादी तंजीमें अरसा दराज से माशाल्लाह फुल प्रैक्टिस में है कुनूत नाजला पढ़ने की, तो उन्हीं को चाहिए कि आप मैदान अमल में उतरें और इन लोगों के खिलाफ भी कुनूत नाजला पढ़ें जो बर्मा की म्यांमार की फौज मुसलमानों के साथ कर रही है। दुआएं और अजकार उनका भी एहतमाम किया जाए। और सबसे बेहतरीन वजीफा जो सही बुखारी में हदीस है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 4563 कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका जाने लगा तो उन्होंने पढ़ा था हसबुनल्लाहु व निअमल वकील, हमने अल्लाह ही पर भरोसा किया और वही बेहतर कारसाज है।
और इसी हदीस में है कि इब्ने अब्बास कहते हैं कि तुम्हारे नबी अलैहिस्सलाम भी मुश्किल और परेशानी में यही पढ़ते थे, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इसी तरीके से दूसरा वजीफा अल मुस्तदरक लिल हाकिम में है, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1862 नंबर हदीस है। तिर्मिजी में भी यह रवायत है लेकिन वो ज़ईफ है, मुस्तदरक की रवायत सही सनद के साथ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मुश्किल हर परेशानी में पढ़ते थे या हय्यू या क्यूम बिरहमती का अस्तगीर, ए खुद से जिंदा हर शय को थामने वाले मैं तेरी रहमत के साथ तेरी मदद का सवाल करता हूं। अलिफ के साथ पढ़ेंगे तो सिंगुलर का सीगा होगा अस्तगीस, और नून के साथ नस्तगीस तो ये जमा का सीगा होगा, दोनों दुरुस्त है, अस्तगीस भी और नस्तगीस भी। और तीसरा वजीफा जामिया तिर्मिजी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 3505 है कि नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स भी यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ के साथ अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हुआ अल्लाह उसे कभी महरूम नहीं लौटाता। ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, अल्लाह कोई माबूद नहीं सवाए तेरे, तू तो पाक है, तू तो गलती कर ही नहीं सकता, इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, बेशक मैं तो गलती करूंगा, इससे बेहतर कोई इस्तिग़फ़ार भी नहीं हो सकता, सबसे बेहतरीन अंदाज है कि अल्लाह तू तो गलती नहीं कर सकता, मैं तो इंसान हूं गलती करूंगा, मुझे माफ कर दे। कितना बेहतरीन, और हत्ता के सूरह अस्साफात में आया अगर यूनुस ये अल्फाज ना कहते तो मछली के पेट से उस दिन निकाले जाते जिस दिन मुर्दे कब्रों से निकाले जाएंगे, इतना अताब था, लेकिन वो सारा जलाल अल्लाह का ठंडा हो गया इस दुआ की बरकत से। ये तीन वज़ाइफ़ पे मेरा अलहदा से क्लिप भी यूट्यूब पे चढ़ा हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लोग देख चुके हैं, मुसीबत और परेशानी से बचने के तीन सुन्नत वज़ाइफ़। और अब जरा कड़वी बातें भी सवाले से कि इन सारी सूरत हाल को देखते हुए हमें भी अपनी मौत की तैयारी अब शुरू कर देनी चाहिए सीरियसली, और दीन को प्रैक्टिस करना चाहिए। तो गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, दाढ़ी कबूल नहीं है, फजर की नमाज जमात से कबूल नहीं है, क्योंकि मुश्किल काम है, मौत वाला तो मामला आसान है, हमने कौन सी जाके जान देनी है, ना हमारे बौजदान ने दी ना हमने देनी है, तो लिहाजा एयर कंडीशन कमरे में बैठ के नारा लगा लो या बाहर निकल के रोड के ऊपर नारा लगा लो और वीडियो भी आ जाएगी, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं। लेकिन दीन पे चलना तो रोजाना मौत पे चलना है, रोजाना पुलिस रात से गुजरना है, एक मुमिन मर्द का दाढ़ी रखना और एक औरत का चेहरे का निकाब करना, और नमाजों में इस्तकामत इख्तियार करना और हलाल और हराम की तमीज करना, ये तो रोजाना पुलिस रात पे चलना है। तो अल्लाह और उसके रसूल को तो अल्हम्दुलिल्लाह मान ही रहे हैं, अज़्ज़ा वजल्ला वसल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह और उसके रसूल की भी माने, सिर्फ को माने ना, की भी माने, फिर काम बनेगा। और बाकी जो मुसलमान जो इस वक्त यहां पे भी 100 के करीब लोग जो बड़े एयर कंडीशन माहौल में बड़े मजे के साथ समेत मेरे बैठे हुए हैं, और मुसलमान मुल्कों में बैठे हुए हैं, ख्वाह हम पाकिस्तान में बैठे हैं या दुनिया के किसी भी इस्लामी मुल्क में या इवन गैर इस्लामी मुल्क में, बड़े सुकून की जो जिंदगी गुजार रहे हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमें उन आजमाइशों से नहीं गुजारा, ये अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है। और इस नेमत का एहसास कि इंसान के पास किसी मुल्क की नेशनैलिटी होना और खुसूसन इस्लामी मुल्क की नेशनैलिटी होना, और उसमें भी मैं समझता हूं पाकिस्तान जैसे मुल्क की नेशनैलिटी होना जिसमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन भी है, अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत बड़ी नेमत है। इस नेमत की कदर रोहिंग्या मुसलमानों से जो अराकान सूबे में बर्मा म्यांमार के अंदर जिल्लत की जिंदगी गुजार रहे हैं, उनसे कोई पूछे कि ये मुल्क की नेशनैलिटी और वहां पर सुकून की जिंदगी गुजारना ये कितनी बड़ी नेमत है। और ये हकीकत है कि वो लोग जिन्होंने उस वक्त पाकिस्तान बनने की मुखालफत की थी, यकीनन उनको अपनी अब उस गलती का एहसास हो चुका होगा कि वो कहते हैं नहीं जी वो मुसलमान डिवाइड हो गए हैं, आप भाई पूरे साउथ एशिया के मुसलमान भी जमा कर लेना तब भी गैर मुस्लिम उनसे ज्यादा है। आज भी इंडिया में 90 करोड़ हिंदू हैं, इंडिया और पाकिस्तान के मुसलमान मिला के उसके आध को भी मुश्किल से पहुंचते हैं, लिहाजा ये जिन लोगों के दिमाग में था ना कि हम इकट्ठे रहते तो आज हमारा मुल्क होता तो ये जनाब कनू काट लो, डेमोक्रेसी में ये पॉसिबल नहीं है, आज भी हिंदुओं की ही हुकूमत ही होती।
आज भी सब कॉन्टिनेंट में 20% मुसलमान है, 80% जो है वो गैर मुस्लिम। तो ये आज ये मुल्क इतनी बड़ी नेमत है हमारे लिए, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। अब आखिरी दो इल्मी पॉइंट्स जो हैं वो, उनमें से जो पहला पॉइंट है वो प्रैक्टिकली हम अवामुन नास क्या करें, और जो आखिरी पांच नंबर पॉइंट है वो हुकूमतों से रिलेटेड इंशाल्लाह मैं उसको डिटेल से डिस्कस करूंगा। इसी कॉन्टेक्स्ट में इल्मी पॉइंट नंबर 4 के तहत सही मुस्लिम में एक हदीस है 177 और मिशकात में है वो 5137 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से जो शख्स बुराई को देखे तो अपने हाथ से उसे रोके, अगर हाथ से नहीं रोक सकता अपनी जुबान से रोके, अगर जुबान से भी नहीं रोक सकता तो कम से कम दिल में उसे बुरा जाने। लेकिन साथ ही फतवा आया इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ालिका अज़ुअफुल ईमान, लेकिन ये दिल में बुरा जानना सबसे कमजोर तरीन दर्जा है ईमान का, यानी आप समझ लें एक टोटल पूरा करने वाली बात है। कम अज कम जुबान से बुराई को बुराई कहा जाए, गूंगा शैतान न बने इंसान। बाकी रहा हाथ से रोकना, जाहिर है ये तो हुकूमतें ही कर सकती हैं जिनके पास फोर्सेस हैं, ट्रेंड लोग हैं, अवामुन नास का ये काम नहीं। अब जुबान से क्या जराए हो सकते हैं, उसमें मुझे बड़ी खुशी हुई कि इस वक्त टॉप ऑफ द लिस्ट पाकिस्तान में जिस जमात ने आप समझे कि हक अदा किया है इस प्रोटेस्ट का, और कल भी यानी हमारे कैपिटल सिटी इस्लामाबाद के अंदर जमात इस्लामी के अमीर खुद भी आए और उन्होंने प्रोटेस्ट रिकॉर्ड किया अल्हम्दुलिल्लाह, वहां पे उन्होंने तकरीर भी की। तो ये इस किस्म के प्रोटेस्ट प्ले कार्ड उठा के होने चाहिए, मैं बिल्कुल इस चीज के हक में नहीं हूं कि ये एहतजाज जो है वो तखरीबकारी बन जाए या टायर जलाए जाएं या पुतले नजरे आतिश किए जाएं या किसी मुल्क का झंडा नजरे आतिश किया जाए, ये बिल्कुल गैर अखलाकी हरकत है, ये बिल्कुल इस किस्म के काम नहीं होने चाहिए। प्ले कार्ड उठाएं, तकरीर करें, लोगों को एजुकेट करें। और ये प्रोटेस्ट सिर्फ मुसलमानों के कत्लेआम के खिलाफ नहीं होना चाहिए, जहां कहीं भी कोई इंसान किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला उसके साथ जुल्म हो रहा है, मुसलमानों को उसके हक के लिए खड़ा होना चाहिए। हमारे पड़ोसी मुल्क के अंदर कितने सिखों को कत्ल किया गया, कितने क्रिश्चियंस को इंडिया के अंदर कत्ल किया गया, उन मौके के ऊपर भी मुसलमानों को जरूर बोलना चाहिए। अगर हम अपने आप को अमन का दाई और रिलीजन ऑफ पीस समझते हैं तो वाकई फिर हमें अमन के लिए बोलना चाहिए, क्योंकि ये इस्लाम जो है ये पूरी इंसानियत के लिए, उमार सल्ला का इल्ला काफतल लिन्नासी बशीरुम व नदीरा, और महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको नहीं भेजा मगर डर सुनाने वाला पूरी इंसानियत के लिए, उमार सल्ला का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आपको नहीं भेजा मगर सारे जहान वालों के लिए रहमत बनाकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप देख लें मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस मामले में मुझसे मिजाज हूं, ये पिछले दिनों जो वाकया हुआ बार्सिलोना स्पेन में नहाते इंसानों टूरिस्ट के ऊपर जब वैन दौड़ाई गई तो मेरी अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो लाखों लोगों तक पहुंची है। मैंने सबसे पहले कंडेम किया कि दहशतगर्दी ख्वाह मुसलमानों की तरफ से हो या गैर मुसलमों की तरफ से, गलत काम बिल्कुल गलत है। बल्कि मैंने ये इरादा किया कि आज की गुफ्तगू और वो वाला जो मेरा 21 मिनट का क्लिप है इसको फरहान भाई 183 मसला बना के ना इंशाल्लाह अलग से अपलोड करेंगे ताकि ये दोनों गुफ्तगू एक जगह पे कंबाइंड हो जाए इंशाल्लाह ताला। बहरहाल ये जो आज की गुफ्तगू है इसको हम अलग ही रखेंगे, 183 मसला जो है वो हमारे कंप्लीट लेक्चर्स वाला जो यूट्यूब का चैनल है मेरे नाम पे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा उस पर अपलोड होगा, लेकिन जो शॉर्ट क्लिप वाला चैनल है उस पर हम सिर्फ आज की गुफ्तगू जो रोहिंग्या मुसलमानों से रिलेटेड है इसको अपलोड करेंगे। इसी तरीके से जितनी एनजीओस हैं नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस जो फंड्स इकट्ठा कर रही हैं उनका तआवुन करें उनके साथ, और उसमें जो रजिस्टर्ड लोग हैं जैसे जमात इस्लामी वालों की अल खिदमत फाउंडेशन है, इसी तरीके से ईदी वेलफेयर वाले हैं, इनको जरूर फाइनेंशियली सपोर्ट किया जाए, और हुकूमत भी जो फंड रेजिंग करती है उसमें हुकूमत का भी साथ दिया जाए। लेकिन ये जो आजकल कुछ प्राइवेट तंजीमें जो है वो मुजाहिदीन भर्ती कर रही हैं जिहाद को प्राइवेटाइज करने के लिए,
इनके ऊपर कड़ी नजर रखी जाए और उनकी बिल्कुल कोई मदद ना की जाए। और मुझे तो बड़ी अब खुशी हुई है, हमारे जैसे लोग तो साल हर साल से ये चीख रहे थे कि जिहाद प्राइवेटाइज नहीं होना चाहिए, एक गवर्नमेंट के अंदर गवर्नमेंट की इजाजत से सिर्फ गवर्नमेंट के अंडर जो फौज है उसका काम है कि वो जिहाद और किताल का मामला करे, जिहाद प्राइवेटाइज होना ही नहीं चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह आज अब तो हमारी वजारत दाखिला और वजारत खारजा की तरफ से भी बिल्कुल स्टेट की पॉलिसी आ चुकी है कि यानी जो जिहाद है ये प्राइवेटाइज नहीं किया जाएगा और नॉन स्टेट एक्टर्स जितने हैं उनको डिस्करेज किया जाएगा। इसी तरीके से आम मुसलमान सोशल मीडिया यूट्यूब फेसबुक व्हाट्सएप के जरिए भी अपनी आवाज जुबान के जरिए जिहाद कर सकते हैं। और यह बात याद रखें कि इस वक्त पूरी दुनिया के इंसानों की नजरें मुसलमानों पर जमी हुई हैं। यह ना हो कि हम एक रो में बहकर गाली गलोच पर उतर आए, दूसरे जो मजहब के लोग हैं उनकी जो लीडरशिप पे जो उनकी बुजुर्ग हस्तियां हैं ख्वाह वो झूठे माबूद ही हैं उनके बारे में कोई नेगेटिव कमेंट्स पास करें या कोई तखरीबी काम करें टायर जला के या पुतले जला के, ये काम नहीं होने चाहिए। प्ले कार्ड्स तक रहें और इल्मी इस्लाह करें गाली गलोच से बचकर। और मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, सूरतुल अनाम की आयत नंबर 108 है 108, वला तसुब्बुल्लदीन यदउन मिन दूनिल्लाह, मत गाली दो उन लोगों को उनको कि जिनको पुकार रहे हैं काफिर अल्लाह को छोड़कर, जिन बुतों को जिन हस्तियों को अल्लाह को छोड़कर पुकार रहे हैं उनको गाली मत दो। फयसुब्बुल्लाह अदवम बिगैर इल्म, कहीं ऐसा ना हो कि वो बगैर इल्म के अल्लाह को गालियां देना शुरू कर दें, तुम उनके झूठे माबूदों को भी गालियां मत दो। गाली देने की इजाजत नहीं है, बाकी किसी की इल्मी गलती किसी के रिलीजन की गलती इल्मी तरीके से हाईलाइट करना ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन गाली गलोच वाला नेगेटिव अल्फाज वाला मामला नहीं होना चाहिए। तो इस्लाम जो है ये कन्फ्रंटेशन जो है महाज अराई इसको पसंद नहीं करता, इससे दावत का रास्ता रुक जाता है। अलबत्ता दहशतगर्दी के खात्मे के लिए जाहिर है कि वो कन्फ्रंटेशन बाज़ुकात आर्म्ड कन्फ्लिक्ट तलवार भी उठानी पड़ती है, लेकिन वो भी हुकूमतों का काम है एक बेहतरीन तरीके के साथ और एक मैनेजेबल मैनर के साथ ये मामलात होने चाहिए, अलर्ट अप और एट रैंडम नहीं होने चाहिए। और इस्लाम ही तो इसका बानी है, इस्लाम ने रोमन और पर्शियन अंपायर को उखाड़ के फेंका और पूरी दुनिया में जो मजहबी जबर था कि इंसान इंसान के सामने झुकता था और तलवार की नोक के ऊपर लोगों को कलमा पढ़वाया जाता था अपने मजहब का, इस चीज की इस्लाम ने सबसे पहले मुखालफत की और मजहबी जबर को खत्म किया। ये रोमन और पर्शियन अंपायर जो खत्म हुई है ये इस्लाम दौरे जदीद का खालिक है, मैं इसके ऊपर काफी दफा डिस्कशन कर चुका हूं। और रोहिंग्या मुसलमानों पर ये जो जुल्म हुआ इसके रिस्पांस पे जो मुसलमान दुनिया में सामने आए तो एक साइलेंट मैसेज पूरी दुनिया के मुसलमानों ने दिया है, चाहते ना चाहते हुए एक खामोश पैगाम दुनिया के मुसलमानों की तरफ से पूरी दुनिया को गया है और एक दूसरे के पास भी गया है पैगाम कि अब वक्त आ गया है कि मुसलमान फिरका वारियत को तीन तलाकें देकर और चार तकबीरें पढ़ के दफना दें। दुनिया में कहीं डिस्कशन नहीं हो रही है कि जो ये रोहिंग्या के मुसलमान हैं इनका फिरका कौन सा है, कितनी खुशाइन बात है। सबके सब ख्वा सुन्नी हो ख्वा शिया हो ख्वा अहले हदीस हो शाफई हो मालकी हो हंबली हो इसना आशरी कोई भी हो, सबके सब मुसलमानों के हुकूक के लिए रोहिंग्या मुसलमानों के हुकूक के लिए खड़े हैं। किसी ने इस डिटेल में नहीं गया कि उनका फिरका कौन सा है और अल्लाह का शुक्र है नहीं गया अल्हम्दुलिल्लाह, वरना अगर इस चक्कर में पड़ जाते तो जाहिर है कि फिर तो मामला बिगड़ जाता था। वैसे मैं आपको बता देता हूं कि वो 100% हनफी मुसलमान है और उनमें भी अक्सरियत बरेलवियों की है और उसके बाद कुछ देवबंदी है, तबलीगी जमात का काफी अच्छा काम है वहां पे। तो ये मैं इसलिए नहीं बता रहा कि अहले हदीस चंदा ही देना छोड़ दें या शिया चंदा देना छोड़ दें,
मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि अब तो खैर इनकी सारा प्रोटेस्ट सामने आ चुका हुआ है ना, अब तो ये भाग भी नहीं सकते, वरना तो पता चल जाएगा अच्छा ये तो फिरकों को सपोर्ट कर रहे थे। तो कल को किसी का भी नंबर लग सकता है, अल्लाह माफी दे, अल्लाह ताला फितनों से महफूज फरमाए। तो याद रखें, एक मुसलमान अब किसी दूसरे मुसलमान का गला अगर इस्लाम के नाम पे काट रहा है सुन्नी शिया इख्तलाफ की वजह से, या इसी तरीके से और फिरकों के जो इख्तलाफात की वजह से एक दूसरे के जो गले मुसलमान मुल्कों के अंदर मुसलमान काटते हैं, अब ये गैर मुसलमानों को किस मुंह से कहेंगे कि तुम हमारे मुसलमान भाइयों का गले ना काटो? इसके लिए पहले जरूरी है कि मुसलमान एक दूसरे का इल्मी एहतराम करें, इल्मी तरीके से गलती जरूर वाजे करें, लेकिन तलवार की धौंस के ऊपर नहीं, वरना हम गैर मुसलमानों को फिर उनको भी हाथ पहुंचता है, बुद्धिस्ट को 85% है वहां पर मुसलमानों को मारेंगे। जब हम मुसलमान दूसरे मुसलमान अपने ही रिलीजन से ताल्लुक रखने वाले, बल्कि यहां पे तो हनफियों में भी दो स्कूल ऑफ थॉट है इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश में, बरेलवी और देवबंदी, एक दूसरे से मस्जिद छीनते हैं असले के जोर पे, कई बार दोनों तरफ के उलमा कत्ल भी हो जाते हैं, यानी फिरका भी एक है हनफी फिक को फॉलो, उसके अंदर सिर्फ दो उलमा और दो मदरसों मंजिल इस्लाम बरेली और देवबंद मदरसे के नाम के ऊपर जो तफरीक हुई हुई है उसके ऊपर कत्ल गारत हो जाता है। तो अब ये लोग किस मुंह से ये बात कर सकते हैं गैर मुसलमों को कि आप रोहिंग्या में जो मुसलमान है हमारे हनफी भाई हैं उनको ना मारें, यहां पे तो हनफी भाई खुद आपस में लड़ रहे हैं और फिर उनके अंदर भी फिरके बने हुए हैं, यानी बरेलवियों के अंदर कितने फिरके बन चुके हैं, कहते हैं हम एक हैं, एक है तो मस्ते को छीनते हैं, दावत इस्लामी का अपना मॉड चल रहा है, डॉक्टर तलब काजरी साहब का अपना चल रहा है, सैफियों का अपना चल रहा है, देवबंद में भी आप चले जाए हयाती अलग लाइन पे है, ममाती अलग लाइन पे है, उस तरीके से फिर आगे जो सिपाही साहबा और ये तंजीमें लश्कर जंगवी अलग लाइन के ऊपर है, और तबलीगी जमात जो है मैं समझता हूँ इस पूरे शहर के अंदर एक उम्मीद की किरण है, वो एक अपने डॉक्ट्राइन के ऊपर चल रहे हैं। तो ये तो आपस में फिरकों के अंदर हम लोग लड़ाइयां कर रहे हैं और कत्लो गारत होता है, तो आज गैर मुसलमानों को किस तरह फिर मुसलमान किस मुंह से ये कहेंगे? तो ये एक साइलेंट मैसेज था जो मतलब मैंने हाईलाइट कर दिया, इसके बगैर ये गुफ्तगू जो है वो नामुकम्मल थी। अब आखिर में इल्मी पॉइंट नंबर 5 है जो रिलेटेड है मुसलमान हुकूमतों को इस वक्त क्या करना चाहिए इस टॉपिक के ऊपर, लेकिन उसकी डिटेल में जाने से पहले एक दफा जोक और शोक के साथ दुरूशी पढ़े। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। इल्मी पॉइंट नंबर 5 वो है मेरे भाइयों मुसलमान हुक्मरानों और हुकूमतों से रिलेटेड। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त कम से कम 56 इस्लामी मुल्क दुनिया के अंदर मौजूद हैं जो फख्रिया अपने आप को इस्लामी मुल्क डिक्लेयर करते हैं। दुनिया में किसी भी मजहब के इतने रिलीजन के मुल्क नहीं है जिनका ऑफिशियल रिलीजन इस्लाम है, जिस तरीके से क्रिश्चियनिटी के इतने मुल्क नहीं है, बुद्धिस्ट के नहीं है, यहूदियों के नहीं, यहूदियों का तो एक ही इसराइली है, हिंदुओं का भी देखा जाए तो एक इंडिया ही है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 56 इस्लामी मुल्क, तकरीबन 200 मुल्कों में से 1/4 समझ लें कि इस्लामी मुल्क है, और उनमें भी कम से कम 4 जो हैं वो मैं समझ रहा हूं टॉप ऑफ द लिस्ट है अपनी पावर के एतबार से, बल्कि एक 5वां मुल्क भी होता मिस्र, जहां पे अख्वानुल मुस्लिमून की हुकूमत आई लेकिन गैर मुस्लिमों की साजिशों की वजह से वो खत्म हुई और खुद मुसलमान भी उस साजिश में शामिल हुए, जिसमें सऊदीया की भी बहुत बड़ी एक ख्यानत है हुकूमत खत्म करने में, सदर मुर्सी की हुकूमत, वरना वो आज तैयब उर्दगान से भी बढ़ के वो मुजाहिद आदमी इस वक्त कैद में है, 90 साल मेहनत करके डेमोक्रेसी के जरिए हुकूमत हासिल की, 2 साल भी नहीं चलने। बहरहाल 4 मुल्क तो अभी भी हैं, नंबर 1 पाकिस्तान, नंबर 2 टर्की यानी तुर्की, नंबर 3 सऊदीया और नंबर 4 ईरान। इन 4 मुसलमान मुल्कों के हुक्मरानों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि सूरह बनी इसराइल का जो पहले के 2 रुकू हैं पारा नंबर 15 में, जिसमें अल्लाह ताला ने
बनी इसराइल जो अल्लाह ताला की लाडली उम्मत थी, उनको किस तरह मार पिटवाई काफरों के हाथों और बैतुल मक़दिस की ईंट से ईंट बजवा दी उनकी गलत हरकतों की वजह से, वो पढ़े। मैंने उस पर पूरा डिटेल लेक्चर दिया है, मसला नंबर 127A और 127B। साबिका उम्मत मुसलमा और हालिया उम्मत मुसलमा के दो उरूज और दो सवाल, 127A और 127B जो है इमाम मोहम्मद महदी की खिलाफत के ऊपर। ये आज मतलब हम लोग कहते हैं वो जी काफरों ने साजिश कर दी, कोई मामला हो जी काफरों ने साजिश कर दी, भाई काफरों तो साजिश करनी है, ये उनका हक है साजिश करें, हम खुद ना उस साजिश के शिकार हों। जिनके पास हुकूमत आएगी वो दूसरों के खिलाफ साजिश करेंगे, उनको बुरा कहने की बजाय पूरा कुरान आप उठा के देख लें, कुरान हकीम हमेशा अपने मानने वालों को डांटता है कि तुम अपनी हरकतें दुरुस्त करो। पूरे कुरान के अंदर आपको कहीं पे काफरों पे डांट नहीं मिलेगी कि काफरों मुसलमानों के खिलाफ साजिशें क्यों कर रहे हो, नहीं, मुसलमानों तुम्हारी हरकतें ऐसी क्यों है कि फिर अल्लाह ताला काफिरों को तुम पर मुसल्लत करता है। सूरह बनी इसराइल पारा नंबर 15 पहले दो रुकू पढ़ लें तो आंखें खुल जाएंगी, और खुसूसन मुसलमान हुक्मरानों को तो ये जरूर पढ़ना चाहिए, और हमारे उलमा को भी पढ़ना चाहिए, और अवामुन नास को हकायक बताने चाहिए। जो ये जिहाद के लब्बैक अल जिहाद ये नारे लगवा के लोगों को जो है ना और तरफ लगा रहे हैं, इनको बताएं कि ये अल्लाह की तरफ से अजाब का कोड़ा जब पड़ता है वो क्यों पड़ता है, उसको नारे नहीं रोक सकते, ना दाढ़ियां रोक सकती हैं, ना नमाजें और अजकार रोक सकते हैं। आप अगर एक नाड़ी ड्राइवर बिठा देंगे रोड लाइनर के ड्राइविंग की सीट के ऊपर, 72 की 72 सवारियां पीछे दुआएं मांगते रहे, उसने ठोक देनी गाड़ी फिर भी जाके। अल्लाह ताला के रूल्स हैं, अल्लाह ताला ने अपने रूल्स कुरान में बयान किए हैं कि जब मेरे रूल टूटेंगे फिर अल्लाह ताला किस चीज की परवाह नहीं करता, और अल्लाह के अजाब का कोड़ा आके पड़ता है। और इसके लिए जरूरी नहीं है, जिस्म में जब बीमारी होती है फोड़ा कहीं भी निकल सकता है, जरूरी नहीं कि रोहिंग्या के मुसलमानों ने ये कुछ किया तो उन पर अजाब का कोड़ा पड़ा है, ऐन मुमकिन भी है उनकी बेअमली के सबब, लेकिन वो बेअमली यहां पे भी मौजूद है, खुदा ना खास्ता कल हमारी बारी भी आ सकती है। तो इस हवाले से मैं इंसाफ समझता हूं कि सूरतुल अनफाल में 5 आयात बड़ी इंपॉर्टेंट है, आयत नंबर 24 से लेकर 28 तक। ये जो 5 आयात है मेरे भाइयों, ये अल्लाह ताला ने अपना एक समझ लें यूनिवर्सल ट्रूथ बता दिया है कि अल्लाह ताला किस तरीके से एक्ट करता है। अल्लाह के अजाब का कोड़ा जब पड़ता है तो अल्लाह ताला कोई लिहाज नहीं करता, और उसकी वजूहात क्या होती है। ये आयत करीमा 1,25,000 दफा पढ़ने से कभी भी अजाब का कोड़ा नहीं टलेगा। वो जी वो तकी उस्मानी साहब भी, वो जी फलां को ख्वाब में एक बुजुर्गों को ने देखा, उनके किसी जानने वाले बुजुर्ग ने देखा कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया 70,000 दफा सूरह शम्स पढ़ो अजाब टल जाएगा। भाई आप 70 करोड़ दफा भी पढ़े, जब तक कुरान के अंदर जो बयान करदा रूल्स हैं उनको आप फॉलो नहीं कर रहे, कोई वजीफा अजाब नहीं टाल सकता। पूरी दुनिया के मुसलमान कनूते नाजला पढ़ते रहे फिर भी बांग्लादेश हमसे अलग हो गया, इसराइल पूरी अरब दुनिया को शिकस्त दे गया, सारी कनूते नाजला सारी इमाम काबा की दुआएं दरी की दरी रह गई। अब भी ऐसा ही होना है जब तक हम अकल के नाखून नहीं लेंगे। ये सुने सूरतुल अनफाल आयत नंबर 24 से लेकर 28 तक, मैं जल्दी जल्दी इसको कवर करता हूं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तजीबू लिल्लाहि वलिर रसूल, ऐ ईमान वालों जब अल्लाह और उसका रसूल तुम्हें बुलाया करें अपनी तालीमात की तरफ, इज़ा दआकुम बुलाएं जब तुम्हें तो फौरन उनकी आवाज पे लब्बैक कहा करो, लिमा युहयीकुम ताकि वो तुम्हें एक जिंदगी की तरफ ले जाए, दुनिया में भी अमन और आखिरत की अल्टीमेट जिंदगी मिलेगी जब अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की जाएगी। वअलमू अन्नल्लाह यहूलु बैनल मरई वल कल्बी, और खूब कान खोल कर सुन लो कि बेशक अल्लाह ताला खुद हायल हो जाता है इंसान और उसके दिल के दरमियान। ये बहुत खतरनाक मामला है, अल्लाह ताला कहते हैं हम हायल हो जाते हैं फिर पल्ले नहीं कोई बात पड़ती, जब अल्लाह ताला हायल हो जाए किसी की अकल और उसके दरमियान तो उसको कोई बात समझ नहीं आ सकती। वो अन्ना हूं इलेही तुहशरून, और ये जान रखो बेशक तुमने मर के उसी की तरफ उठना है। वत्तकू और डर जाओ, ये वो आयत है आयत नंबर 25 सूरतुल अनफाल। ये सारे मुसलमान हुक्मरानों के लिए, उन सब लोगों के लिए जो एयर कंडीशन कमरों में बैठे हुए हैं और आज रोहिंग्या के मुसलमानों की बात कर रहे हैं, वो भी कान खोल के इस आयत को सुन ले। डर जाओ, फितना तल्ला तुसी बन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खासा,
डर जाओ, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और उस फितने से डर जाओ कि जो खास उन लोगों पर ही नहीं आएगा जो जुल्म करने वाले हैं, बल्कि अवामुन नास पे भी आ जाएगा। ये अल्लाह का उसूल है। यानी जब जबा होती है, जिस कौम बनी इसराइल पे जब अजाब आया था तो उसके सारे ही गए गुजरे थे। जब मुसलमानों के ऊपर जो तकलीफ आती है सबके सब भी जो है वो अल्लाह के नाफरमान नहीं। दुनिया में अजाब अल्लाह का सब पे आता है, हाँ आखिरत अहले ईमान जो अच्छे लोग हैं उनकी अच्छी होगी, बुरों की बुरी। लेकिन दुनिया में जब अल्लाह का अजाब आता है, चाहे वो जलजले की शक्ल में आए, तो उसमें नाफरमान लोग भी मरते हैं और फरमाबरदार लोग भी, ताबे फरमान भी मर जाते हैं। डर जाओ उस फितने से कि जब वो आएगा तो खालिस उन लोगों पर नहीं आएगा जो जुल्म करने वाले हैं, बल्कि वामुन्नास पे भी आ जाएगा। वालमु, और जान लो, अन्नल्लाह शदीदुल इकाब, कि अल्लाह ताला बेशक सख्त पकड़ फरमाने वाला है। वज़कुरु, और याद करो, ये खुसूसन मैं कहता हूं पाकिस्तान के मुसलमानों के लिए जिनको अल्लाह ताला ने सबसे बड़ी दुनिया की इस्लामिक स्टेट दी। वज़कुरु, याद करो, इज अंतुम कलीलुन, जब तुम बहुत थोड़े थे, पार्टीशन से पहले थोड़े थे, हिंदू ज्यादा थे, मुस्तदअफूना फिल अर्द, जमीन में बड़े कमजोर थे, तखाफूना अन यतखत्तफकुम अन्नास, हर वक्त डरते रहते थे कि लोग तुम्हें उचक कर ना ले जाएं, हिंदुओं की अक्सरियत है, हम थोड़े हैं, हम मारे ना जाएं, फआवाकुम, तो हमने तुम्हारी तरफ तवज्जो फरमाई, वह अय्यदकुम बिनसरी, और अपनी तरफ से तुम्हारी मदद की, वह रज़क़कुम मिनत तय्यिबात, और हमने तुम्हें अपनी तरफ से पाकीजा रिस्क ये मुल्क पाकिस्तान अता फरमाया, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र करो। ये तवील खास के एतबार से तो सहाबा इकराम के लिए है जिन पे मक्के में जुल्म हो रहे थे, अल्लाह ने उनको एक अल्टरनेटिव बेस रियासत मदीना अदा की, लेकिन ये क्यामत तक के लिए, ये लगे बिल्कुल लग रहा है आज की आयत है, तो देख लो ना, याद करो उस वक्त को जब तुम जमीन में थोड़े थे, डरते रहते थे, यही कुछ था, ये दो कौमी नजरिया क्या था, हम डरते थे कि हिंदुओं की तादाद ज्यादा है, हमेशा यही हुकूमत में रहेंगे, हम कहां जाएंगे मुसलमान, तो अल्लाह ताला फरमाता है हमने तुम्हारी मदद की और तुम्हें रिज़्क अता फरमाया ताकि तुम शुक्र करो, लेकिन तुमने शुक्र नहीं किया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, ऐ पाकिस्तानियों, ला तखूनुल्लाह वर्रसूल, मत खयानत करो अल्लाह और उसके रसूल के साथ। तुमने तो नारा लगाया था पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब खयानत तो ना करो। वतहूनु अमानातिकुम, और आपस में एक दूसरे के साथ भी खयानत ना करो। वअंतुम तालमून, जबकि तुम जानते तो हो कि तुम गलत काम कर रहे हो। यानी हुकूमतें तो पाकिस्तानियों के साथ जो सलूक कर रही हैं, क्या एक पाकिस्तानी दूसरे पाकिस्तानी के साथ जो सलूक करता है वो क्या आज हमारे सामने नहीं है? अपने मुसलमान भाई के साथ एक रेडी बेचने वाला भी जो पैसे लेता है धोखे के साथ, वो गलत सामान बीच में डाल देता है, ये हुकूमत तो उसको आके नहीं कह रही होती कि ये काम करो। तो सब ने पूरा पूरा हिस्सा डाला हुआ है इस जुल्म के अंदर। अल्लाह ताला इस जुल्म की जो सोच है इससे इस उम्मत को निजात अता फरमाए। आमीन। वालमु, और जान लो, अन्नमल अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, ये माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश का जरिया है। इसी माल और औलाद के लिए लोगों की खयानतें हड़प कर रहे हो ना, और इस्लामी निजाम को नाफिज नहीं कर रहे हो अपने मुल्क के अंदर, और मुसलमानों के साथ जुल्म ज्यादती कर रहे हो, किसके लिए? अपनी औलाद के लिए जोड़ के जाना चाहते हो, माल अपने लिए जोड़ना चाहते हो? ये तो सिर्फ दुनिया का माल है और ये फितना है, आजमाइश है। वो अन्नल्लाह इंदहु अजरुन अज़ीम, और बेशक अल्लाह के पास तो बहुत ही अजीम अजर है। क़यामत वाले दिन हमेशा की जन्नतें मुकद्दर होने लगी है, उसको टारगेट करो, दुनिया की लालच छोड़। ये आयात थी सूरतुल अनफाल आयत नंबर 24 से 28। अब इसी कॉन्टेक्स्ट में मुझे इस दफा बड़ा अफसोस हुआ कि जो हमारा खुतबा हज हुआ इमाम काबा का, जब इनकी अपनी चीजें स्टेक पे लगी होती हैं पिछले सालों में, इमाम काबा को बकायदा लिखी हुई तकरीरें आई कि जी आप दाइश के खिलाफ, दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ, खवारिज के खिलाफ तकरीर करें, कि इस वक्त ये सबसे बड़ा मसला जो उठा हुआ है मुसलमानों के साथ, वो कोई उसका रिस्पॉन्स नहीं। इस खुतबा हज के अंदर कोई उसका जिक्र मौजूद नहीं था, हालांकि फसादात तो काफी अरसे से शुरू हुए हैं। तो जो मुसलमानों की इंटरनेशनल गैदरिंग है हज, जिसमें पूरी दुनिया की नजरें लगी होती हैं, अगर वो हज वाला जो खतीब है, इमाम है, उसकी तरफ से प्रोटेस्ट ना जाए, तो बाकी फिर किसी के प्रोटेस्ट की क्या अहमियत होगी?
और मैं कहता हूं यार इस एतबार से तो फिर वेटिकन सिटी का पॉप बेहतर है कि जिन्होंने कम अज कम मुसलमानों के कतलेआम की मजम्मत तो की है। इस एतबार से मैं वो रिलीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात नहीं कर रहा, तो ये एक बड़ा खतरनाक मामला है। मुसलमान हुकूमतों को और मुसलमानों के लीडरों को ये चीजें देखनी चाहिए, और मैं मुसलमान हुक्मरानों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो OIC है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज, जिसको वो शाह नूरानी साहब कहा करते थे OIC, यानी जब कोई मसला होता है तो फिर ही कहते हैं अच्छा अच्छा ये हो गया, इसको OIC की बजाय OIC बनाए। और मुझे आज पता चला है कि गालबन कल 10 सितंबर 2017 को इंशाअल्लाह ताला इसका इजलास होने जा रहा है, अल्लाह ताला उसमें से खैर वाला मामला फरमाए, और OIC के जरिए UN जो यूनाइटेड नेशन है उसके ऊपर दबाव डाला जाए। और मैं फिर ये बात करूंगा कि OIC में सिर्फ मुसलमानों के कत्लेआम की मजम्मत नहीं होनी चाहिए, बल्कि दुनिया में जहां कहीं भी कोई भी इंसान कत्ल हो रहा है उसकी मजम्मत हो, ख्वाह वो मुसलमान है या गैर मुस्लिम है, ख्वाह वो बर्मा में रोहिंग्या हैं, ख्वाह वो कश्मीर में रहने वाले लोग हैं, ख्वाह वो अफगानिस्तान में है, इराक में है, शाम में है, फलस्तीन में है, लीबिया में है, मिस्र में, जहां कहीं भी। अब ये अलमिया है कि अक्सर जगह पे मुसलमान ही है, और मुसलमान हुक्मरानों की जिम्मेदारी है कि सूरतुल माईदा की आयत नंबर 32 जो है ये हर फोरम के ऊपर बयान करें और दुनिया को बताएं कि इस्लाम रिलीजन ऑफ पीस, अमन का दाई है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बनी इसराइल के कॉन्टेक्स्ट में अल्लाह ताला ये बात इरशाद फरमा रहा है कि हमने ये चीज उनके लिए भी तय की और इस उम्मत के लिए भी, अन्नहु मन कतल नफ्सम बिगैरी नफ्स, कि जो कोई भी कत्ल करे किसी जान को सवाए इसके कि वो जान के बदले जान हो, यानी कत्ल के बदले कत्ल हुकूमत का काम है कि मकतूल के वरसा को इंसाफ दिलाए और कातिल को कत्ल करे, औ फसाद फिल अर्द, या फसाद फिल अर्द करने वाले जो लोग हैं इनको कत्ल करना, ये दो इस्तिस्ना, दो एक्सेप्शंस को छोड़ के, यानी कत्ल के बदले कत्ल और वो भी हुकूमत का काम है, आम आदमी नहीं है कानून हाथ में ले सकता, मेरे बाप का कातिल भी सामने आ जाए बदला नहीं मैं ले सकता, वरना तो अनार्की फैल जाएगी, क़यामत वाले दिन बदला मिलेगा, दुनिया में किसी को इजाजत नहीं है, वरना तो हर शख्स कानून को हाथ में लेगा। तो अल्लाह ताला मारा है कत्ल के बदले कत्ल, यानी हुकूमत के जरिए, या फसाद फिल अर्द करने वाले जो खवारिज हैं या आदि मुजरिम डाकू हैं, उन दोनों के अलावा अगर किसी ने किसी जान को कत्ल किया, फकअन्नमा कतलन नासा जमीआ, तो गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल कर दिया, एक इंसान मुसलमान नहीं, एक इंसान का कत्ल ना हक पूरी इंसानियत का कत्ल। वमन अहयाहा फकअन्नमा अहयन्नासा जमीआ, और जिसने किसी एक जान को बचाया, खा वो मुसलमान था, खा वो काफिर था, किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला था, हिंदू था, बुद्धिस्ट था, क्रिश्चियन था, जुडाइज्म से ताल्लुक रखने वाला था, या मुसलमान था, मुसलमानों को भी अब समझाना पड़ेगा कि भी खा वो सुन्नी था, खा वो शिया था, खा वो हनफी था, शाफी था, मालकी था, खा अहले हदीस था, जिसने भी किसी इंसान को कत्ल किया उसने गोया पूरी इंसानियत को कत्ल किया, और एक इंसान की जान बचाना पूरी इंसानियत की जान बचाने के मुतरादिफ है। एक इंसान का कत्ल अगर पूरी इंसानियत का कत्ल है तो आप समझ लें पूरी इंसानियत, मुसलमान भी आते हैं, यानी जिसने एक काफिर को भी नाहक कत्ल किया गोया उसने पूरी दुनिया के मुसलमानों को भी कत्ल कर दिया, और उसका अजाब क्या है, कुरान हकीम में हमेशा की दोजख। मसला नंबर 86 मेरा रिकॉर्डेड मौजूद है, और मसला नंबर 28 कत्ल नाहक की सजा क्या है, खुदकुश हमलों की शरी हैसियत क्या है, इसके ऊपर मैंने डिटेल से डिस्कशन की है। तो खुदा के लिए अब हम सुन्नी शिया इख्तलाफ को और आपस के बाकी हनफी शाफी अहले हदीस इख्तलाफ को भी बुलाएं, और अल्हम्दुलिल्लाह ये रोहिंग्या मुसलमानों का जो मामला है इसमें से जो एक पॉजिटिव एस्पेक्ट निकला है कि आज लोग ये नहीं पूछ रहे कि यार वो तो बरेलवी देवबंदी है हम क्यों उनके लिए खड़े हों, सब मुसलमान जो है उनके लिए खड़े हैं, ईरान से भी आवाज उठ रही है, टर्की से भी उठ रही है, पाकिस्तान से भी उठ रही है, मलेशिया से भी उठ रही है, इंडोनेशिया से भी, इवन गैर मुस्लिम मुल्कों से भी उठ रही है। लेकिन यहां पे अब एक तल्ख हकीकत है, कुछ अरसा पहले आपको पता है कि सऊदी हुकूमत ने
39 कंट्रीज का, 39 मुल्कों का एक इत्तेहाद बनाया था जी, दहशतगर्दी के खिलाफ ये इत्तेहाद है। तो आज सबसे बड़ी दहशतगर्दी तो बर्मा में हो रही है, जिधर मर रहे भी मुसलमान है, सुन्नी मुसलमान है। चले सऊदीया वालों को थोड़ी तकलीफ हो जाती है शिया मुसलमानों से, मरने वाले सुन्नी मुसलमान है, मारने वाले बुद्धिस्ट है। अब वो 39 मुल्कों का इत्तेहाद किधर गया? खूह खाते पै गया। 39 मुल्क मिलके एक मुल्क का मुकाबला नहीं कर सकते। इसका मतलब है वो एजेंडा ही कुछ और था जो हम कह रहे थे। वो एजेंडा उनका जाती एजेंडा है। कोई इस्लाम की खिदमत अगर एजेंडा होता तो 39 मुल्क जो आपने इकट्ठे किए हुए हैं वो इस दिन के लिए इकट्ठे किए थे कि आज एक छोटा सा मुल्क बर्मा जो है उसका मुकाबला नहीं वो कर सक रहे। खुदा के लिए अब लोगों ने घास खाना छोड़ दिए, लोगों को अकल है, लोगों को पता है कि इस वक्त दुनिया में क्या हो रहा है। OIC और UN के हवाले से म्यांमार हुकूमत पे प्रेशर डाला जाए और साथ ही साथ हमारे मुसलमान हुक्मरान अपने मुल्कों में भी इस्लामी नफाज करें। यह नहीं है कि उधर आप इस्लाम का दर्द है और अपने मुल्कों के अंदर बेहयाई उरूज के ऊपर है, नाइंसाफी उरूज के ऊपर है, ये मामला नहीं होने चाहिए। लेकिन पर्टिकुलरली मैं रोहिंग्या के मुसलमानों की ये जो प्रोसिक्यूशन है इसके हवाले से आखिर में 5 काम जो इस्लामी हुकूमतों को करने चाहिए हुक्मरानों को, वो मैं आपको जल्दी जल्दी 10 मिनट में कवर कर देता हूं, फिर हमारी ये गुफ्तगू कंक्लूड हो जाएगी। पहला काम, जो ऑलरेडी रोहिंग्या मुसलमान मुसलमान मुल्कों में आबाद है, पाकिस्तान में भी 3.5 लाख है, बांग्लादेश में 5 लाख है, सबसे ज्यादा बांग्लादेश में, सऊदीया में 2 लाख के करीब है, इसी तरीके से मलेशिया में, बाकी मुसलमान मुल्कों में है, कम अज कम इनको तो अपने मुल्कों की शहरियत देना। 50-50 साल हो गए उनको लेकिन हमारे मुल्क की शहरियत नहीं है पाकिस्तान की, रोहिंग्या मुसलमानों के पास। मैं अभी कल ही जो उनके पाकिस्तान में मुस्लिम बर्मी ऑर्गेनाइजेशन के सरबरा है नूर हुसैन अरकानी, वो अरकान सूबा है ना बर्मा का जहां से मुसलमान ये रोहिंग्या आए हैं, तो मुझे सुन के यकीन करें मुझे इतना दुख हुआ। वो कहने लगे जी के नादरा वाले हमारे कार्ड ही नहीं बना रहे, हमें तो इस मुल्क का शहर ही नहीं मानते। अब नादरा का कार्ड ना बने तो आप समझ लें कि ये 3.5 लाख लोगों को पाकिस्तान में कोई सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती, बल्कि आजकल जो दहशतगर्दी वाले मामलात हैं आप शनाती कार्ड के बगैर सफर नहीं कर सकते, किसी बैंक में अकाउंट नहीं खोल सकते। तो पहले तो हम अपनी मुसलमानियत और पाकिस्तानियत होने का सबूत दें कि पाकिस्तानी हुकूमत सबसे पहले जो यहां पर आबाद मुसलमान है रोहिंग्या 40-50 साल से, उनको तो कम अज कम 3.5 लाख लोगों को शहरियत तो देना अगर हमदर्दी करनी है। दूसरा काम, हिजरत मदीना की बातें सारे करते हैं, जब हमारे मुल्क के अंदर जिहाद के ऊपर बात की जाती है तो फौरन पूरे वो टीवी एंकर बैठ के तो कहते हैं नहीं जी वो मिसाक, वो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हुदैबिया भी तो की थी ना जी, तो हमें काफिरों के साथ सुलह हुदैबिया करनी चाहिए। सिर्फ सुलह हुदैबिया ही हुई है, मिसाक मदीना नहीं हुआ, वह मुआखात नहीं हुई हुई है। अब ये एंकर कहां मर गए हैं कि जब महाजरीन सब कुछ छोड़ के आ गए थे मक्के से मदीने में तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक महाजर और एक अंसार को भाई बनाया था ना, हत्ता कि अगर किसी की 2 बीवियां थी तो उसने अपनी एक बीवी को तलाक दे दी और कहा कि मेरा अंसार भाई जो है वो इसके साथ शादी कर ले। ये मुआखात का भी राग लापे ना, ये पेड किस्म के एंकर जो टीवी पे बैठ के बातें कर रहे होते हैं वो नहीं जी सुलह हुदैबिया है, जरा देख के चलना चाहिए, हम वो नेगेटिव शरायत के ऊपर भी सुलह कर लें, तो ये इनको मुआखात मदीना क्यों नहीं याद आता? आज 56 इस्लामी मुल्क हैं, वो 10 लाख के करीब लोग हैं, बांट लें आपस में कितने हिस्से आएंगे? क्या ये 56 इस्लामी मुल्क थोड़े थोड़े इनमें से मुसलमान, क्योंकि उनकी शरीयत कोई नहीं है रोहिंग्या की, ये याद रखें, ना बांग्लादेश उनको ले रहे और ना बर्मा वाले म्यांमार वाले उनको शरीयत दे रहे हैं, वो इस वक्त बगैर शरीयत के, और कितने लोग हैं साल से समुद्र की किश्तियों में वक्त गुजार रहे हैं, जमीन पे प्रोसिक्यूशन होती है, कितनी कितनी नस्लें उनकी किश्तियों में जवान हो गई हैं। तो ये काम किया जाए, मुआखात की याद ताजा की जाए। और इस हवाले से जो तुर्की के सदर तैयब उर्दगान ने, मैं समझता हूं कि मुसलमानों की लीडरशिप होने का सबूत देते हुए उन्होंने बांग्लादेश गवर्नमेंट को कहा है कि जितने लोग वहां पे 1.5 लाख हिजरत करके आए या और भी जितने आ रहे हैं उनके लिए आप दरवाजे खोल दें, उनका सारा खर्चा जो है वो तुर्की की हुकूमत देगी। ये बहुत बड़ी
मैं समझता हूं कि उनकी कुर्बानी अल्लाह ताला उनको जजाए खैर अता फरमाए, बल्कि उन्होंने अपनी वाइफ को भी वहां पे भेजा, पनागजीन कैंपों के अंदर उन्होंने खुद विजिट किया, बड़े रिक्कत अंगेज वो मनाजर है। तीसरा काम यह है कि जो मुल्क में एनजीओस हैं रजिस्टर्ड, जो वाकई सही काम कर रही हैं, जैसे जमात इस्लामी की अलखिदमत फाउंडेशन है या ईदी वेलफेयर वाले हैं, इनके साथ मिलके पाकिस्तान के अंदर खुसूसन हुकूमत जो है फंड रेजिंग करे उन लोगों की मदद करने के लिए, और बाकी इस्लामी मुल्कों में भी हर जगह एनजीओस मौजूद हैं जो सही एनजीओस हैं, वो फंड रेजिंग करे और हुकूमत जो है वो इनकी पुश बनाई करे ताकि फ्रॉडियों से जान छूटे, वरना जनाब फंड रेज करने वाले मौलवी आप ही खा जाएंगे जे। और साथ ही साथ इन तंजीमों के ऊपर नजर रखें कि ये कोई प्राइवेट जिहाद के लिए लोग भर्ती ना कर रहे हो, क्योंकि आजकल ऐसे लोग भी मैदान में निकल आए हैं। और मैंने पहले भी बताया आपको कि अब अल्हम्दुलिल्लाह हम तो बहुत पहले से ही शोर मचा रहे थे, अब तो हमारी स्टेट पॉलिसी आ गई है वजारत खारजा और वजारत दाखिला की तरफ से कि पाकिस्तान में कोई नॉन स्टेट एक्टर नहीं होगा और जिहाद जो है ये सिर्फ गवर्नमेंट का काम है कि वो जिहाद करे। चौथा काम, तमाम इस्लामी मुल्क अपने मुल्कों में से म्यांमार यानी बर्मा के सफारत खाने खत्म करें, सफीरों को छुट्टी करवा के घर भेजें। जब दुनिया में 50 से ज्यादा मुल्कों से ये फारग होंगे ना तो एक दुनिया में हलचल मच जाएगी, ये कोई छोटी चीज नहीं है। और इसमें पहला स्टेप मालदीव वालों ने ले भी लिया है, उन्होंने सफारत खाना बंद कर दिया उनका और सफीर को वापस भेज दिए, बाकी ये 50 से ज्यादा जो मुल्क है इस्लामी 56 के करीब ये भी यही काम करें। और मैं फिर कहूंगा कि सऊदीया चूंकि लीडरशिप पे है, सऊदीया ईरान पाकिस्तान और टर्की, सऊदीया जो है ये मोदी से सिविल अवार्ड वापस ले, क्योंकि सबसे बड़ा सपोर्टर इस वक्त बर्मा में कत्लेआम का वो ये मोदी है। हम ये तो कह रहे हैं कि जी वो आंग सान सूची से जो है वो नोबेल प्राइज अमन का वापस लिया जाए, और पहले मुसलमानों ने जो अवार्ड दिए हुए हैं मोदी को जिसने मुसलमानों का कत्लेआम किया हुआ है गुजरात के अंदर, इंडियन गुजरात के अंदर, तुम लोग तो पहले वापस लो ना अवार्ड, फिर काफरों को किसी मुंह से बात करोगे, वरना तो अगर ये पूछ रहे कि तुम आप वापस नहीं लेते हो तो आप किस मुंह से उनके साथ बात कर सकते। पांचवा और आखिरी काम वो ये है कि OIC और UN का इजलास तो जरूर मुनक्कद करवाया जाए, साथ साथ एक बैनुल मजाहब कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए जिसमें पूरी दुनिया के जितने रिलीजन है उनके लीडर्स को बुलाया जाए, रिलीजियस लीडर्स को, यानी वेटिकन सिटी के पॉप को क्रिश्चियंस की तरफ से बुलाया जाए, यरूशलम में बैठे हुए यहूदियों का जो हेड है उसको बुलाया जाए, इमाम काबा शरीक हो, पाकिस्तान से जो बड़े बड़े उलमा हैं वो शरीक हों, इंडिया के उलमा शरीक हों, और सारे इसी तरीके से तिब्बत से जो है वो बुद्धिस्ट लीडर को बुलाया जाए, तमाम मजहब के लोगों को बुला के एक ज्वाइंट बयानिया होना चाहिए कि दहशतगर्दी किसी भी रिलीजन का हिस्सा नहीं है, ये अलग से एक जिस तरह एथीज्म डिनाइल ऑफ गॉड मुनकरीन खुदा का भी एक मजहब बन चुका है, इस तरह दहशतगर्दी एक अलग से मजहब है, इसका ना क्रिश्चियनिटी से ताल्लुक है, ना बुद्धिज्म से, ना जुडाइज्म से, ना हिंदुइज्म से और ना ही इस्लाम के साथ, एक ज्वाइंट बयानिया आना चाहिए, यह सबसे ज्यादा जरूरी है। और तमाम मजहबी लीडर तमाम दुनिया के मजाहब के ऐलान बरात करें, और साथ ही साथ रूट कॉज एनालिसिस भी किया जाए कि दुनिया में जहां कहीं भी कोई दहशतगर्द तंजीमें उठ रही हैं इनकी वजूहात क्या है। जाहिर है कि जब आप किसी कौम के साथ ज्यादती करते हैं तो फिर उनमें से जाहिर है इस तरह की तंजीमें उठती हैं रिवेंज के तौर पर, मैं उन तंजीमों को जस्टिफाई नहीं कर रहा, लेकिन हर एक्शन का रिएक्शन तो होता है, उन काजेस को भी खत्म करना चाहिए कि दुनिया में मुसलमानों की बिलखसूस और बाकी लोगों की बिलरुमूम परसिक्यूशन ना हो, ना हिंदुओं को ना हक कत्ल किया जाए, ना सिखों को, ना बुद्धिस्ट को, ना क्रिश्चियंस को और ना ही मुसलमानों को, ना हक किसी भी इंसान का कत्ल नहीं होना चाहिए। और मैं ऑलरेडी भी इसके ऊपर कई दफा बोल चुका हूं, पर आखिर में मैं बात करूंगा तो उसके बगैर तो फिर आज की गुफ्तगू नामुकम्मल है। काश आज मुसलमान इतने मजबूत होते कि इन काफरों का हाथ रोक सकते, क्योंकि सबसे फौरी हाल तो यही है कि फौजी चढ़ाई इनके ऊपर की जाती है, लेकिन जाहिर है कि अब मुसलमान इस पोजीशन में नहीं है, हकीकत बात है। प्लस अब मुल्कों की बाउंड्रीज भी बन चुकी हैं, इस पूरी सूरत हाल के अंदर दुनियावी मामलात और रिलीजन की जो बाउंड्रीज हैं उसको देख के मामलात को
तय करना चाहिए। बहरहाल अगर पूरी दुनिया के मुसलमान मुल्क मिलके कोई एक ज्वाइंट इस किस्म का कोई एडवेंचर करते हैं मुसलमान हुक्मरान और वो मिलके हो कंसेंसस के साथ, तो बिल्कुल मुसलमान उम्मत को सपोर्ट करना चाहिए इस मामले में, कोई पीछे हटने वाली बात नहीं, क्योंकि दहशतगर्दी का खात्मा अमन के लिए, उसके लिए आर्म कंफ्लिक्ट भी जरूरी है। लेकिन ये जो प्राइवेट जात के लिए भर्तियां हो रही है ना, ये तो बंदे वहां जाके मरेंगे, इनको पता ही नहीं, ये हो सकता है अपनों को ही मार के आ जाए, क्योंकि सारा एक पूरा एक प्रिसाइज काम है, इस तरीके से पूरा इक्विपमेंट्स होते हैं और फिर मामलात को देखना होता है, ज्योग्राफिया होता है, आम बंदे की कॉम्पिटेंसी नहीं है कि वो इस तरह जाके लड़े। बाकी आम आदमी इनडायरेक्टली शामिल है, जाहिर है मैं पहले भी अर्ज कर चुका कि हम जो टैक्सेस का पैसा देते हैं इन्हीं टैक्सेस के जरिए, हम तो एक साबुन की टिकिया के ऊपर भी टैक्स देते हैं, हम पेट्रोल के अगर 70 रुपए लीटर दे रहे हैं उसमें से आधे 35 रुपए टैक्स दे रहे होते हैं गवर्नमेंट को, उन्हीं टैक्सेस में से हमारे जो अस्करी जो मामलात है वो चलते हैं। तो हर बंदा जो है वो अपना हिस्सा डाल रहा है, जाहिर है कि जिस्म में भी आंख का काम देखना है, आंख का काम चखना तो नहीं, आप मिर्च यहां डाल के तो चख नहीं सकते, मिर्च को चखने के लिए जुबान होगी, सुनने के लिए कान होंगे, बोलने के लिए जुबान होगी, देखने के लिए आंखें होंगी, चलने के लिए पांव होंगे, पकड़ने के लिए हाथ होंगे। इसी तरीके से जो फौजी मामलात हैं उसमें लड़ने के लिए और लोग होंगे, पीछे से फाइनेंशियल सपोर्ट करने वाले और होंगे। जाहिर है जब सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहि सलाम ने फौजी छावनियां कायम की थी तो सैयदना उमर खुद तो आगे जाके नहीं लड़ते थे, फौजी लड़ती थी। आज भी अगर कोई ऐसा मामला होता है, जाहिर है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने तो जाके आगे नहीं लड़ना ना, हमने लड़ना है, फौज ने ही लड़ना है जिनको इस काम के लिए इस पूरी उम्मत ने इतने हैवी बजट के साथ जो है वो अपॉइंट किया हुआ है, तो ये पूरी उम्मत उसमें शामिल हो जाएगी। तो मैं इस पॉइंट के बगैर इसको समझता था नामुकम्मल, मैं बिल्कुल इस हक में हूं, क्योंकि पूरी गुफ्तगू में मैंने पीस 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 बात की, तो लोग कह रहे होंगे यार सिर्फ पीस ही, ये लातों के भूत जो है वो बातों से नहीं मानते, काश हम इतने मजबूत होते कि इस किस्म की एक्टिविटी परफॉर्म कर सकते। अब आज के दौर में इस किस्म की एक्टिविटी परफॉर्म करते वक्त पूरा सोचना चाहिए कि फिर एक यक जुबान हो के सारे मुसलमान जो है वो अहद करके ये मामला करें, अदरवाइज ये ना हो कि अपने ही अपनों की जो है वो टांगे खींच रहे हो और वो जड़ें उनकी काट रहे हो। आखिर में मैं अल्लाह ताला से दुआ करूंगा कि पूरी दुनिया में जितने भी मुसलमान बिलखसूस और बिलउमूम जितने भी इंसान ख्वाह किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाले उनकी प्रोसिक्यूशन हो रही है, अल्लाह ताला उनकी इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमाए और उनको दुश्मनों के नरगे से जो है वो महफूज फरमाए, और खसूस बिलखसूस जो हमारे बर्मा में अरकान सूबे में म्यांमार के अंदर रोहिंग्या मुसलमान है जो उनके साथ मामलात इस वक्त हो रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी इस तकलीफ को जल्द अज जल्द दूर फरमाए, उनको सब्र इस्तकामत अता फरमाए और हमें अपने भाइयों के लिए हर वो एफर्ट करने की तौफीक दे कि जो अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंशा के मुताबिक है। और आज की गुफ्तगू में मैंने जितनी भी बातें की अल्लाह इनमें जो हक बातें हैं वो यकीनन तेरी तौफीक से अल्लाह अपनी बरगाह में कबूल मंजूर फरमा, अगर जिस बात में कोई गलत बात निकल गई तो अल्लाह हमारे दिलों से माफ कर दे और उसको माफ भी फरमा दे, हमें किताब सुन्नत की तालीमात को खुद भी उस पर चलते हुए समझकर दूसरे मुसलमान भाइयों तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व मा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा व अहसनल जज़ा।